आज हम जानेंगे भारत के राष्ट्रीय पक्षी मोर के बारे में। मोर अपनी रंग बिरंगी पूंछ और शानदार पंखों के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। ये भारत के जंगलों, खेतों और गांवों के आसपास आसानी से देखा जा सकता है। मोर खासकर बारिश के मौसम में अपने पंख फैलाकर सुंदर नृत्य करता है। यह नृत्य मादा मोरनी को आकर्षित करने के लिए होता है। केवल नर मोर के पंख सुंदर होते हैं। मोर उड़ सकता है, लेकिन लंबी दूरी तक नहीं। इसकी आवाज दूर तक सुनाई देती है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और इसे कानून द्वारा संरक्षित किया गया है।